अकोला में प्रधानमंत्री आवास योजना के सेल्फी सर्वे में तकनीकी और प्रशासनिक अड़चनों से लाभार्थी परेशान हैं। वंचित बहुजन आघाड़ी ने जिला परिषद से समय सीमा बढ़ाने की मांग की है अन्यथा आंदोलन की चेतावनी दी गई है अकोला जिले में प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत चल रहे टप्पा दो के सेल्फी सर्वे को लेकर वंचित बहुजन आघाड़ी ने गंभीर चिंता व्यक्त की है उनके अनुसार लाभार्थियों को सर्वे प्रक्रिया में तकनीकी व प्रशासनिक अड़चने झेलनी पड़ रही है पहली बार सर्वे के दौरान जॉब कार्ड नंबर अनिवार्य किया गया है जो प्राय पंचायत समितियों में ही उपलब्ध होता है इस कारण ग्राम पंचायत स्तर पर कार्यरत कर्मचारियों की अनुपस्थिति और तांत्रिक समस्याओं के चलते लाभार्थियों को भारी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है वंचित बहुजन आघाड़ी के पदाधिकारियों का कहना है कि ग्राम सचिवों के आईडी के माध्यम से फॉर्म भरने में अड़चने आ रही हैं, जिससे लाभार्थियों में भ्रम और निराशा फैल रही है उनका यह भी कहना है कि अगर ग्राम पंचायत स्तर पर ही जॉब कार्ड जारी करने की सुविधा दी जाए तो इस समस्या का तत्काल समाधान संभव है सरकारी नोटिस के अनुसार सर्वे की अंतिम तिथि तीस अप्रैल 2025 तक घोषित की गई है लेकिन इन सभी अड़चनों को देखते हुए वंचित बहुजन अघाड़ी ने कम से कम एक माह की समय सीमा बढ़ाने की मांग की है यदि मांग पर ध्यान नहीं दिया गया तो उन्होंने उग्र आंदोलन की चेतावनी भी दी है संगठन ने जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी से त्वरित तो मार्गदर्शक करने की अपील की है जिससे योजना के लाभार्थियों का हक सुरक्षित रह सके बरचा कड़े जॉब कार्ड निक अच्छा आई डी सुधा कर प्रयत्न के जॉब कार्ड है निंग निघत असल्यामुळे तिथे पूर्ण तालुक्याचा भार राहतो त्यामुळे कर्मचारी संख्या कमी आहे त्यामुळे आमची वंचित भोजन आघाडीची हे विनंती आहे की आ, आ, एक महिना आम्हाला वाढून देण्यात यावा की सर्व लाभार्थ्यांचे जनगुरून कोणतेही लाभार्थी व घरगुलापासून वंचित राहू नये